बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल अवान टीवी। खबर शामिल करने से पहले गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें ताकि हर नई आने वाली खबर बर वक्त आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आपको अपडेट करने जा रहे हैं गुजरात से, जहां पर सैलाब से जो गुज़श्ता 5 दिनों से सूरत हाल थी गुजरात शहर की, और इस पर जो है एक तरफ गुजरात के जो सियासतदान हैं उनको जो है तनकीद का निशाना बनाया जाता रहा, और दूसरी तरफ गुजरात की जो ज़िले इंतज़ामिया है उसको भी जो है वो बाद हल्के जो हैं वो कसूरवार ठहरा रहे हैं। अवामी हलकों में ये जो राय जो है वो मौजूद है। गुज़श्ता दिनों वज़ीर आला पंजाब ने भी गुजरात शहर का दौरा किया और अहकामात जारी किए। गुजरात से ताल्लुक़ रखने वाले मुस्लिम लीग नून के एक अहम रहनुमा साबिक़ एमएन है चौधरी आबिद रज़ा कोटला का भी एक अहम बयान आज सामने आया है। चौधरी आबिद रज़ा कोटला का कहना है कि गुजरात की 2 लाख से ज़ायद आबादी गुज़श्ता 5 दिनों से शदीद कर्ब और आजमाइश से गुजर रही है। गलियां पानी में डूबी हुई हैं और घरों में बेबसी है और दिलों में इज़्तिराब है। मैं ना सिर्फ इस दर्द को महसूस कर रहा हूँ बल्कि हर मुतासरा ख़ानदान के साथ खड़ा हूँ। ये वक्त सिर्फ दुआओं का नहीं, अमली इक़दाम का भी है। दहाइयों की नाअहली का मदावा दिनों में मुमकिन नहीं। गुजरात शहर को सीवरेज के जदीद तरीन निज़ाम की ज़रूरत है। इस मौका पर यह अमल भी काबिल ज़िक्र है कि गुजरात की तमाम सियासी जमातों के कारकुनान अपनी हैसियत के मुताबिक शहरियों की मदद में मसरूफ़ अमल हैं। गुजरात शहर की आवाम ने नहायत सब्र व तहम्मुल का मुज़ाहरा किया, वो काबिल तहसीन है। गुजरात के अवाम ने हमेशा हौसला दिखाया है और इस बार भी हम मिलकर इस आजमाइश को अबूर करेंगे। हमें मुतासरा अफराद की भरपूर मदद करनी होगी। दुआ है कि अल्लाह ताला हमारे शहर को जल्द अज जल्द इस आजमाइश से निजात दे, आमीन। नाज़रीन, चौधरी आबिद रज़ा कोटला जो कि गुज़श्ता दिनों वज़ीर आला पंजाब के इस्तकबाल के लिए भी वहाँ पर नहीं पहुँचे थे, सैलाब की जो सूरत हाल है गुजरात में, इस हवाले से जो ब्रीफिंग दी गई वज़ीर आला पंजाब को, उस मीटिंग में भी चौधरी आबिद रज़ा कोटला जो है वो नहीं मौजूद थे। तो बयान के ज़रिए आवाम को आगाह किया ज़िला गुजरात की सूरत हाल है सैलाब के हवाले से। अपनी राय से कमेंट बॉक्स में ज़रूर आगाह कीजिएगा। वीडियो तक ले दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।